चैनल। आई होप आपण मैंने समस्ते बहुत भले थी मुझे बहुत ही भले अच्छी बाकी गोटे न्यू फ्रेश ब्लॉग रे आपण मानक वेलकम। आज हूँ संडे तो मुझे भाविली आपण मानी संडे किसी गोटे ब्लॉग शूट करी सो दैट आपण मैंने जापर मुझ हॉस्टेल रे संडे रे कौन कौन सब करुँची तो से कि मुझे आज ब्लॉगटे स्टार्ट करी। आई होप आपण मानक वीडियोटी भल लगी माने लगे गेस करुँची तो आपण मैंने वीडियो रे कंटिन्यू रुहतु वीडियो को फर्स्ट लास्ट जाए देखो। सो स्टे ट्यून गाइस। जेहेतु संडेटा थिला तो कॉलेज ड्रेसटा सफा करके आनिक सुखईदेली बहुत भल भाव तापर मु गली गाधेवाई गाधेकिना जेहेतु टी संडे थिला तो भाविली हेयर वाश करदेवी आज हेयर कट्रे भी जबार थिला तो से हेयर वाश भी करदेली। लंच रे आज संडे थिला माछ तरकारी भात डाली आउ वेज रे थिला छतु तरकारी भात डाली तो आम मैंने सबुदिन परिका एमती मिलमिशिकी रूम रे ही लंच कंप्लीट कलु। गाइज एबे मुझे जाऊँगी मार्केट आज जेहेतु संडे अच्छी तो जाऊँगी बुलाबुली कर एमती भी मुझे सब जाऊँगी नो डाउट बाकी आज जाऊँगी हेयर कट करी कहीं मो हेयर एमती तल गुड़ाक देखिपे मोड़ी माड़ी होगी पूरा पूरी रफ हो गला तो भावुँ साइज कर काटिदेवी हेयर कट करी। आज हूँ टोटाली सेल्फ पाम्परिंग डे ता सहित कौन टे खाଇବା भल जिनस आउ कि माने बुलाबुली करवा आसवा। वर्षा भी बहुत जोर उठेला बाकी रूम रे रही हेबनी आज दिन मान माने टिके शुआ होती खाली कहीं संडेटा टिके मिली तो सब क्लास रुए जल्दी उठा पड़े आज टी भल भाव में शुआ होती तो ये भाविलु बुलिया जावा निहाती दरकार तो जाऊँ आपण मैंने वीडियो रे कंटिन्यू रुहतु। जेहेतु एठिका जगह पूरा पूरी आम न्यू थिला तो आम मैंने जानी भी नथिलु कोठी माने पार्लर अच्छी कोटा भल कोटा खराब बाकी हाँ भीतर मार्केट माने गला बेलू गोटे पार्लरटे पड़े तो आम से गलु आ हेयर कट भी कली। हेयर कट्र रिजल्ट कौन आसला से आपण मानक पर देखौची। हेयर कट करके आसला पर आमे माने टिके गलु कॉलेज कैंटीन को कहीं आइसक्रीम खाइबार इच्छा थिला और ये बहुत ही टेस्टी वाला आइसक्रीम मिले तो से ये तीनटा चूज करके आणिलु ता सहित मत स्मूथ पीबार जेहेतु इच्छा थिला मु गोटे एक्सट्रा स्मूथ भी नहीं आसिली सेतिक आम मन भरलानी पुणी थे से फेरिक आम गलु रेस्टोरेंट कौन टे खाइबापी आम कॉलेज गेट फ्रंट रे गोटे बहुत ही सुंदर रेस्टोरेंट अच्छी जोटी बहुत ही टेस्टी वाला खाइबा मिले से आम से गोटे चिकेन पकोड़ा ऑर्डर कलु ता सहित चिकेन रोल दीटा जाकर टेस्ट बहुत ही बढ़िया थिला और तार आम्बियंस भी बहुत ही भल थिला। तो गाइस गोटे पिलाटा को तार ब्लॉगिंग चलছে से खाऊ जहाँ करू तार एनी टाइम कैमराटा आगे थी फेमस लोक हेती खाया बढ़िया केमती अच्छी खाया सेठी तो मुझे आपण मानक देखे पार नी कि मुझे हेयर कट कली बाकी एबे देखे दूसरी आगटा एमती जस्ट लेयर माने स्टेप टाइप करी माने बैकटा ओनली साइज ही करी कहीं जेहेतु ये माने स्प्लिट एंड आसिकिना से मोड़ी हो जाता कल हो जाता तो से एमती साइज कली तो आगटा बास एमती खाली टिके छोट करची। एक्चुअली मत बेसी हेयर कट करने को भल लगे मत लंग हेयर ही पसंद मुझे भी हेयर कट करा जाए मो मन दुख हो जाए बाकी चुट्टी जेहेतु खराब हो जाए से करे बस तो से चुटीटा जेहतु खराब हो जाता बाध्य जाइली ना मत तो जमार भी इच्छा नाला से टिके काटिक आसी। आई होप आपण मानक यही नुआ हेयर स्टाइलटा भल लगी तापर टिके इवनिंग टाइम रे आम स्नैपचैट एमती मजा मस्ती कलु जेहेतु फ्रीली बसलु स्टडी आवर भी स्टार्ट ही नाला तो से केमती मजा मस्ती चलला। तापर इवनिंग टाइम रे तो जानी भोक केते जोरे हुए तो भोक है जेहेतु आम वाटर हीटर रे टिके भाविलु मैगी बनइबू तो सलोनी ये मैगी बनाऊला। एक्चुअली वाटर हीटर आम मैंने कहीं भी आन तो साइड रूम रू मैगी आनी तो से टिके देखी जाए करने को पड़ुची तो मैगी भी फाइनाली बनीगला देखिपे केते ही टेस्टी देखा जाउची बहुत दिन पर एक्चुअली मैगी खाइबा को मिलिबो से बहुत ही खुशी। स्टडी आवर स्टार्ट होनी बट ये संगीता मैडम बसिकी पढ़ा स्टार्ट करदेले तापर भी मो खाता बहीटा रेडी करी पूरा रखीदे स्टडी आवर स्टार्ट हेले ही पढ़ार अच्छी आगु मुझे देखीदे आज मत के पढ़ार अच्छी कहीं डिपार्टमेंट रे पाठ पचार ना तो से आमर मैगी भी रेडी हो गला ये समस्ते खाऊे मुझे पढ़ाटा टे देखुली जेहेतु मुझे लेट्रे आसली तापर ये आसिकिना मुझे समस्त कहूँ कि मत टे खुआई दियो ता सहित ब्लॉगिंग भी करुँची एमती ही सब चली थाए रूम रे
तो ये सलोनी मैडम मैगी बनैकी एकुटिया बस खाइबार व्यस्त मुझे कहबार मत खोईदे एक्चुअली बहुत ही टेस्टी होता कहीं बहुत दिन पर खाइबा मिलला तापर मुझे कही आज संडे आ सेल्फ पैम्परिंग डे मो नेल पॉलिश गुड़ाक जेहतु छाड़ी जाइला तो मुझे आदितिर नेल पॉलिश आनिक लगेली मत न्यूड सेटा बहुत ही भल लगे आपण मैंने तो कालीर भिडियोटी देखिले संडेटा मोर केमी कटिला आई होप आपण मानक से भिडियोटी भल लगी जदि भी भल लगी भिडियोटी को लाइक करदे चैनल को सब्सक्राइब करदे सो रोचे नमस्कार जय जगन्नाथ।